हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपके लिए लेके आया हूँ बेहतरीन शायरी। अगर शायरी का एक भी लाइन पसंद आए ना तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलो शायरी स्टार्ट करते हैं। दर्द महसूस करना है तो ये दिल लगा के देखो, दर्द महसूस करना है तो ये दिल लगा के देखो, इन निगाहों में किसी को बसा के तो देखो, इन निगाहों में किसी को तो बसा के देखो। उनके छोटे से दर्द को भी तुम सह ना पाओगे, उनके छोटे से दर्द को भी तुम सह ना पाओगे। एक बार इसके दरिया में नहा के तो देखो, एक बार इसके दरिया में नहा के तो भी देखो।